सद्गुरु दोस्तों मैं सोनाली स्वाद वेंजनम में आप सबी का स्वागत करती हूँ आज हम इंस्टंट मसाला रवाईडली रेसिपी बनाने वाले इसे बनाने के लिए लगने वाला सामगरी एक बाउल सूजी एक बाउल दही दो टेबल स्पून गिसाओ आगाजर दो टेबल स्पून मतर दो टेबल स्पून कटा फ्रेश नारियल स्वाद अनुसार नमक चार से पाच पारी कटे हरी मिर्च आदा कप शेपू या सुवा दो टेबल स्पून कटा धनिया आदा टी स्पून हल्दी पाउडर वन पिंच ओफ बेकिंग सोडा, एक चमच उडित दाल, एक टेबल स्पून जीरा, एक टेबल स्पून चना दाल, आदा इंज किसा वाद रक, एक टेबल स्पून कडी पत्ता, कटा, एक टी स्पून राई, चलिए दोस्तों शुरू करते, अब हम तड़का देंगे, तड़के के लिए मैंने दो टेबल स्पून तेल डाल रहे हूं, तेल को गरम होने देंगे, अब हमारा तेल गरम हो गया है, हम इसमें राई आइड करेंगे, गीरा, हमें फ्लेम को लोही रखना है, उडित दाल, उडित दाल को थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन बुन ले, चनाव दाल, चनादाल को एक मिनिट फ्राइ कर ले, हरे मिर्च कटे हुए, कड़ी पत्ता, अद्रफ, एक मिनिट तक फ्राइ कर लेंगे हम, लो प्लेम पे ही, अब हम इसमें रवा आड करेंगे, एक बाउल जितना रवा, रवा खोचे से फ्राइ कर लेंगे, 2-3 मिनिट तक रवा को फ्राइ कर लेंगे हम, लो फ्लेम पे ही, अब 2-3 मिनिट फ्राइ हो चुका है, अब हम ग्यास को आफ कर लेते हैं, इसे थोड़ा सा थंडा होने देंगे, बे थंड़ा हो चुका है हम इसमें दही आइड करेंगे एक बाउल जितना दही बारी कटा हुआ दन्यां कटा हुआ अब फ्रेश नारेल इसा वागाशुट सेपु मतर हल्दी पाउडर आदा छोटा चमज नमक स्वादनुसा तीन चौप बेकिंग सोड़ा अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे अब यह मिक्स हो चुका है हम इसमें एक कप जितना पानी डाल लेंगे अब यह मिक्स हो चुका है हम एक कप पानी डाल के फिर से इसे मिक्स कर लेंगे अच्छे से अब यह अच्छे से मिक्स हो गया है इस पर लीड रखकर हम दस से पंद्रा मिन रेस्ट को रख देंगे इससे आपके इडली आए ना सोफ्ट और फुले हुए होंगे हमारा बैटर रेड़ी हो गया है अब हम हमारे इडली प्रेच को तेल से ग्रीज कर लेंगे अब हमारा बैटर हम इसमें डाल देंगे हम सारे प्लेट में इसी तरह से डाल देंगे अब हम इडली मेकर में स्टीम ले लेंगे इडली आपकों दस से पंद्रा में हाई फ्लेंग पे स्टीम ले लेंगे अब हमारे इडली आपकों रवा इडली रेडी है इसे थंडा होने के बाद हम इसे सर्व करेंगे अब हमारे इंस्टन्ट मसाला रवा इडली रेडी है सब्सक्राइब तो आवर चैनल और प्रेस बेल आइकोन और हमारे रेसीपी को लाइक कमेंट शेर करना न भूले